नमस्कार दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के द्वारा चार्जिंग जैक के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये इसमें क्या हुआ है कि बार बार पिन लगने के कारण इसका प्रिंट ख़राब हो गया है। जो 3500 जैक लगाने के बाद उखड़ जा रहा है। तो आज मैं इसमें N70 पिन का प्रयोग करने वाला हूँ। तो देखते रहिए, यही N70 पिन है जिसको इस बोर्ड में लगाने वाला हूँ और इससे कोई दिक्कत नहीं आती है, अच्छा चार्जिंग भी देता है। तो बस तो देखिए, अब मैं इस पिन को लगा चुका हूँ और मजबूती के लिए अच्छी तरह से सोल्डरिंग करके एक पतला वायर के द्वारा अब इसमें इसका कनेक्शन करेंगे। ग्राउंड तो आराम से हो जाएगा, इसका प्लस पॉइंट डायोड पर से लेना पड़ेगा। तो अब इसका कनेक्शन भी हो चुका है। अब हम इसको चार्जिंग पे लगा के देखेंगे। अब इस बोर्ड को इसके कवर में डाल रहा हूँ। क्या होता है, ऐसा करने से कोई दिक्कत नहीं आती है और चार्जिंग भी अच्छा देता है। तो अब इसका वोल्टेज मल्टीमीटर के द्वारा पहले देख लेंगे। ये 4 वोल्ट से ऊपर आएगा। आप मल्टीमीटर पे देखिए, 4.5 वोल्ट लगभग आ रहा है। तो ये चार्जिंग के लिए बिल्कुल सही है। और कवर में डालने के बाद अब हम इसका चार्जिंग डिस्प्ले पे देख लेते हैं। देखिए, अब ये चार्जिंग भी ले लिया है। तो N70 पिन काफ़ी अच्छा रहता है प्रिंट ख़राब होने के बाद लगा देने से। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।